हाय फ्रेंड, मैं राजेश सूड़ी से जाजपुर से। आज हम फोर्ड पे बात करेंगे। फोर्ड गाड़ी में हम एक गाड़ी डायग्नोसिस कर रहे हैं। गाड़ी आया है हमारे पास और गाड़ी में बहुत नॉकिंग हो रहा है और आवाज़ भी बहुत हो रहा है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि क्या नॉकिंग, क्या आवाज़ हो रही है इंजन स्टार्ट करके। स्टार्ट तो बहुत लेट में ले रही है, देखिए दिखाता हूँ, चलिए और डायग्नोसिस करते हैं। ये फोर्ड फिगो TDC है, इंजन का है, 14 सीसी का है ये। हमने इग्निशन ऑन की है और अभी स्टार्ट करते हैं। देखिए देख रहे हैं ना, गाड़ी स्टार्ट नहीं ले रही है पर एक्सीलेटर करके स्टार्ट ले रहा है। बहुत नॉकिंग हो रही है। देखिए हम फिर से करते हैं। देखिए स्टार्ट हो गया है गाड़ी। ये जो लाइट है देखिए ब्लिंक कर रहा है इंजन का चेक लैंप है। और आप लोगों को इंजन दिखाते हैं। ये देखिए ये कितने ज़ोर से नॉकिंग कर रहा है और आवाज़ भी हो रहा है। ठीक है, बहुत नॉकिंग कर रहा है और आवाज़ भी बहुत हो रहा है। कांप रहा है, जैसे हिल रहा है इंजन ऐसा। ठीक है, और बहुत आवाज़ कर रहा है। हमने इसका डायग्नोसिस करेंगे, उसके बाद आप लोगों को बताएंगे भी कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ है। ये देखिए अभी भी ब्लिंकिंग कर रहा है क्योंकि अभी स्टार्ट है गाड़ी। बहुत नॉइज़ हो रहा है एक्सीलेटर देने से भी। और इसका RPM जो है, RPM भी उठता नहीं है ज़्यादा। ठीक है, चलिए डायग्नोसिस करते हैं। मुझे तो लग रहा है इसमें जो इंजेक्टर लगा हुआ है वो इंजेक्टर एक या तो मिसिंग है। फिर हम देखते हैं कि सही है क्या गलत, या कोई वायर कटा हुआ है या यानी कोई अदर प्रॉब्लम है। देखते हैं, चलिए। ये है दोस्तों इंजेक्टर चारों, 1 2 3 4। इसमें जो प्रॉब्लम है, 2 इंजेक्टर हमारी काम नहीं कर रही है। 2 सिर्फ चल रहा है, 1 और 4। ये 2 और 3 काम नहीं कर रही है। इसके लिए गाड़ी जो नॉकिंग हो रही है, पिकअप नहीं ले रही है, स्टार्ट भी नहीं हो रही है। एक्सीलेटर देने से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ये दोनों इंजेक्टर हमको चेंज करना पड़ेगा। ये दोनों इंजेक्टर हम चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद आप लोगों को फिर से वीडियो दिखाएंगे, गाड़ी चलाएँगे, RPM भी दिखाएँगे और पिकअप भी दिखाएँगे। क्योंकि ये दोनों चेंज करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो रही है, पिकअप ड्रॉप हो रहा है, पिकअप टोटल ले रही है गाड़ी, इसकी प्रॉब्लम है। ये जो इंजेक्टर नहीं चल रहा है, अगर 4 सिलेंडर में 2 नहीं चलेगा तो पिकअप कहाँ से आएगी और स्टार्टिंग तो प्रॉब्लम होगी ना। यही है प्रॉब्लम इसकी। हमने डायग्नोसिस कर लिए। अब हमने दोनों इंजेक्टर चेंज करेंगे। चलिए दिखाते हैं कैसे चेंज करते हैं इंजेक्टर। हमने इंजेक्टर खोल दिए और फिटिंग भी कर दिए। 1 और 2 इंजेक्टर खुला हुआ है, दिखाता हूँ आप लोगों को। मैनिफोल्ड है, ये देखिए। ये 2 इंजेक्टर चेंज किए, ठीक है, लगा भी दिए, कंप्लीट कर दिया। अभी मैनिफोल्ड बैठाएंगे, उसके बाद कंप्लीट करके स्टार्ट करने के बाद आप लोगों को दिखाएंगे। हमने पूरा कंप्लीट कर दिया। अभी गाड़ी हम स्टार्ट करने वाले हैं। देखते हैं एक्सेल पे स्टार्ट होता है कि नहीं। और जो इंजन वाला लाइट था वो लाइट ब्लो कर रहा है या ऑफ हो रहा है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। इग्निशन ऑन कर दिए। ठीक है, अभी स्टार्ट करते हैं। वो वाला लाइट चला गया। स्टार्ट करने के बाद देखते हैं। गाड़ी एक्सेल पर स्टार्ट हो रहा है, कोई लाइट नहीं है। ठीक है, वो वाला जो लैंप जल रहा था ना इंजन का, वो लाइट चला गया है। और वो दोनों, ये डोर का है, एक हैंडबैग का है, वो भी चला जाएगा बंद करने से। वो चला गया और हैंडबैग उतारेंगे, वो भी चला जाएगा। बस अभी क्लस्टरमीटर में कोई लाइट नहीं है, मतलब गाड़ी एकदम बढ़िया हो गया है आगे की तरह। ठीक है, जो प्रॉब्लम था उसमें 2 नंबर और 3 नंबर जो इंजेक्टर है, वो इंजेक्टर इलेक्ट्रिकल इंजेक्टर है, वो इंजेक्टर का फॉल्ट था। जो हमने दोनों इंजेक्टर चेंज कर दिया, गाड़ी एकदम ओके बढ़िया हो गया है। अभी रोड टेस्ट पर जाएंगे, रोड टेस्ट करेंगे। ऐसे ही प्रॉब्लम हम बहुत फेस करते हैं और आप लोगों के साथ शेयर भी करेंगे जब भी फुर्सत पाएंगे, मिलेगी हमको। ठीक है, ये वीडियो अब तक ही देख लिया आप लोग।
ये प्रॉब्लम था, सॉल्यूशन ये निकला, गाड़ी एकदम 2 घंटे में ओके हो गया है। अगर यही काम कोई और किसी के पास में कराते, वो क्या क्या करा था वो मुझे पता नहीं, बट मैंने बस ये डायग्नोसिस किया और गाड़ी कंप्लीट कर दी है 2 घंटे में। ठीक है, ऐसे प्रॉब्लम फेस करूँगा, आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा। ठीक है, अब तक रहिए, खुश रहिए, अच्छी रहिए, बाय, ठीक है।